तो देखिए अभी क्या टाइम हो रहा है, कितना बज रहा है? 1:30 हो रहे हैं दोपहर के। और आज नहाने में ना काफ़ी ज़्यादा लेट हो गई क्योंकि कपड़े हैं ना बहुत ज़्यादा धुले हैं। काफ़ी ज़्यादा कपड़े हो गए थे धुलने के लिए, तो वही धुले हैं, इसीलिए लेट हो गई हूँ नहाने के लिए आज। और अगर आज का ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और जो चैनल फर्स्ट टाइम आते हैं जो फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। और प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए, प्लीज़ प्लीज़, मैं डेली ही कहती हूँ सपोर्ट कीजिए। अच्छे से सपोर्ट नहीं कर रहे हो आप लोग, और आप लोग सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मेरे चैनल को, सो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ चैनल को शेयर कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। सो ओके, मिलती हूँ एक और नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।